हेलो दोस्तों मेरे चैनल पे आपका स्वागत है जिसका नाम है लर्न एच आज हम लोग देखेंगे डिफ्यूजर सिलेक्शन मेरी पिछली वीडियो देखेंगे तो उसमें मैंने एयर एयर टर्मिनल प्रोडक्ट के बारे में बताया हुआ था जिसमें जो एयर डक्ट से बाहर आती है कौन से कौन से प्रोडक्ट हम लोग यूज करते हैं उसमें से एक होता है डिफ्यूजर आज हम लोग देखेंगे उसका सिलेक्शन कैसे किया जाता है पहले थोड़ा सा एक ब्रीफ देख लेते हैं डिफ्यूजर क्या होता है डिफ्यूजर एक तरीके का एयर टर्मिनल डिवाइस होता है जिसके थ्रू जो एयर है डक्ट से बाहर आती है और उसको हम लोग कंट्रोल करते हैं डिफ्लेक्सिंग ब्लेड के थ्रू तो इसमें आप फोर वे डिफ्यूजर आज हम लोग देखेंगे इसमें चार टाइप का आता है एक होता है फोर वे टाइप डिफ्यूजर इसमें क्या होता है कि चारों साइड से एयर बाहर निकलती है दूसरा होता है थ्री वे टाइप डिफ्यूजर जिसमें एक साइड से एयर एयर बाहर बाहर नहीं निकलती है। थ्री निकलती थ्री साइड से है दूसरा होता है टू दो से तो से तो से दोनों सेम ही है बट दोनों के हिसाब से दोनों अलग अलग है ये कॉर्नर टाइप डिफ्यूजर तो ये एक साइड से एक साइड से दो साइड से ही ओपन रहेगा दूसरा लास्ट वन होता है ये जितने भी डिफ्यूजर है ये लोकेशन के हिसाब से यूज होते हैं अगर मान लीजिए आपका रूम का जो लेंथ है वो बहुत ज्यादा है और विथ उसका बहुत कम है तो वहां पे हम लोग टू वे टाइप डिफ्यूजर यूज करेंगे मान लीजिए डिफ्यूजर हम लोग कहीं पे यूज कर रहे हैं जहां पे कॉर्नर है तो वहां पे हमको ये टू वे टाइप कॉर्नर यूज करना पड़ेगा तो एप्लीकेशन के हिसाब से हम लोग को चेंज करना पड़ेगा कौन सा यूज कौन सा हमको यूज करना है अगर इसका मेक देखेंगे तो एल्यूमिनियम मोस्टली जो यूज होता है एल्यूमिनियम का यूज होता है अगर हम लोग चाहे तो माइल्ड स्टील स्टेनलेस स्टील

एक तरीके से बाधक उत्पन्न कर रहे हो जिसके थ्रू क्या होता है कि जो आपकी जो एयर है वो हैमिंग साउंड वहां पे क्रिएट होता है और वहां पे साउंड क्रिएट होता है तो वो जो लेवल साउंड का लेवल होता है वो हमको उसको हम लोग को कंट्रोल करना पड़ता है वो जो साउंड लेवल है वो आपको देखना पड़ेगा अगर आप डिपेंड ऑन एप्लीकेशन के हिसाब से अगर आप ऑडिटोरियम में यूज कर रहे हैं तो आपको अराउंड ट्वेंटी फाइव टू थर्टी डीबी तक कंट्रोल करना पड़ेगा अगर आप हॉस्पिटल में है तो वहां पे ट्वेंटी फाइव टू थर्टी तक अगर ऑफिस कर रहे हैं तो थर्टी टू थर्टी फाइव तक अलाउ रहता है तो आप डिपेंड कर रहे हैं एप्लीकेशन कौन से कहाँ पे यूज कर रहे हैं ये जो नॉइज लेवल क्राइटेरिया है आपको अस्ट्रे की बुक में भी मिल जाएगा या आप कोई मैन्युफेक्चरिंग का डेटा लेंगे तो वहां पे भी वो लोग बताते हैं कि आपको कहाँ पे कितना सेलेक्ट करना है दूसरा होता है वेलोसिटी क्योंकि जो एयर आ रहा है किस वेलोसिटी पे आपको उसको बाहर निकलना है उसके हिसाब से भी आपको सिलेक्शन करना पड़ता है क्योंकि अगर मान लीजिए वेलोसिटी बहुत ज्यादा रखेंगे तो आपका जो नॉइज लेवल है वो भी ज्यादा रहेगा थर्ड वन है अपियरेंस आप किस टाइप का डिफ्यूजर यूज कर रहे हो आप राउंड यूज कर रहे हो स्वेल टाइप यूज कर रहे हो स्क्वायर टाइप यूज कर रहे हो तो उसके हिसाब से फोर्थ होता है एयर फ्लो आप किस टाइप आपका सी एफ एम क्वान्टिटी कितना एयर क्वांटिटी कितना है आपको उसके हिसाब से उसकी साइजिंग करना पड़ेगा लास्ट वन है टाइप ऑफ सीलिंग एंड इट्स हाइट आप किस टाइप का सीलिंग यूज करो हाइट कितना है मान लीजिए आपका हाइट बहुत ज्यादा है तो आप आप फोर वे नॉर्मल डिफ्यूजर यूज करेंगे तो एक एयर जो है नीचे तक नहीं आ पाएगा तो उसके हिसाब से आपको diffuser, आपको नोजल टाइप डिफ्यूजर डिपेंड है एप्लीकेशन हाइट कितना है जो पैरामीटर मैंने बताया वो आपको देखना पड़ेगा कि कहाँ पे कौन सब आपको माइंड में रख के फिर डिफ्यूजर का सिलेक्शन करना पड़ेगा तो ये कुछ है जो नॉर्मल मार्केट में अवेलेबल है जो जो स्टैंडर्ड साइज है नेक तो इसको हम लोग दो साइज से देखते हैं एक होता है नेक्स्ट साइज दूसरा होता है आउटर साइज नेक्स्ट साइज आउटर साइज क्या होता है वो देखते हैं पहले तो ये नेक्स्ट साइज होता है ये यहां से यहां तक ये क्या होता है जो डप्ट आपकी आएगी डक्ट ये साइज की रहेगी और आउटर साइज क्यों होता है ये मान लो ये जो आपको बनाया हुआ स्क्वायर शेप सी शेप में ये आपका सीलिंग लेवल हो गया तो डिफ्यूजर को फिक्स करने के लिए कुछ चाहिए तो उसके लिए हम लोग ये इसका एक साइज आउटर रहता है थोड़ा सा बाहर निकालते हैं जिससे हम लोग सीलिंग पे उसको हम लोग फिक्स करते हैं तो ये स्टैंडर्ड साइज है सिक्स बाय सिक्स मीन फिफ्टी बाय फिफ्टी से स्टार्ट होता है और इसका जो आउटर साइज होता है वो एक साइज़ रहता है मान तो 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 ये कुछ स्टैंडर्ड साइज है एनी टाइम का, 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 का। याद रखना है जो कि यूज होता है फोर वे टाइप डिफ्यूजर में और बहुत, बहुत बार क्या होता है अगर, अगर, अगर मान लीजिए आपका जिप्सम

वो ग्रिड में प्रॉपरली बैठ जाए इसके लिए हम लोग यूज करते हैं एक्चुअल साइज देखेंगे तो 595 फाइव नाइन्टी फाइव नाइन्टी फाइव रहता ताकि वो ग्रिड की जो पट्टी है उसके ऊपर डिफ्यूजर प्रॉपरली फिक्स हो जाए अब हम लोग देखेंगे डिफ्यूजर सिलेक्शन कैसा करते हैं मोस्टली दो मेथड से आप कर सकते हैं एक तो मैनुअल मेथड से दूसरा चार्ट के मेथड से आपको जो भी मार्केट में अवेलेबल मैन्युफैक्चरर है उनसे आपको ये चार्ट डेटा मिल जाएगा जो अब मुंबई महाराष्ट्र में देखेंगे इंडिया में देखेंगे तो जो सबसे ज्यादा यूज होता है कॉस्मोस का डिफ्यूजर कॉस्मोस जो एयर कंट्रोल प्रोडक्ट रहता है एयर टर्मिनल प्रोडक्ट रहता है वो बहुत ज्यादा यूज होता है कॉस्मोस का एयर प्रोडक्ट का और आप कैरी एयर का भी ले सकते हैं ये कुछ स्टैंडर्ड कंपनी का आप लेंगे तो उनका चार्ट भी है आप डेटा भी देख सकते हैं तो यहाँ पे स्टार्ट है 150 फिफ्टी बाय वन से यहाँ से आप सी देख सकते हैं यहाँ से नॉइज लेवल कितना है वो आप चेक कर सकते हो कितना मैक्सिमम थ्रो है वो भी आप चेक कर सकते हैं और यहाँ से जो डिजाइन होता है 300, 400, 500, 600, 700 हंड्रेड सिक्स पे डिजाइन होता है आप मोस्टली देखेंगे तो 400 और 500 पे ही डिजाइन किया जाता है 600, 700 हम लोग इंडस्ट्री में या जहाँ पे हाइट ज्यादा है वहां पे हम लोग यूज करते हैं तो आप देखिए वन फिफ्टी बाय फिफ्टी टू फिफ्टी टू ट्वेंटी थ्री हंड्रेड और आपका ये आप डिजाइन करना है तो आपको पहले तो वेलोसिटी कॉलम में जाना पड़ेगा किस में आपको रखना है फिर वहां पर आपको चेक करना पड़ेगा सबसे जो मेरा वैल्यू मान लीजिए फोर हंड्रेड के लिए तो नजदीक कौन सा वैल्यू है तो फोर हंड्रेड डायरेक्ट मिल गया तो आप थ्री हंड्रेड बाय थ्री हंड्रेड थ्री सेवेंटी फाइव सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपका नॉइज लेवल रहेगा ट्वेंटी डी बी है जो फ्लोर रहेगा सिक्स फीट ईच साइड रहेगा तो आप अगर टोटल देखेंगे तो थर्टीन फीट टोटल हो गया अगर मान लीजिए आपका फोर हंड्रेड नहीं रहता फाइव हंड्रेड रहता तो आपको डिजाइन फोर हंड्रेड पे ही करना है एफपीएम पे तो आप फोर हंड्रेड और सिक्स ट्वेंटी के बीच का बीच में आपको कोई भी लेना अब जो आ रहा है तो आप ये भी ले सकते हैं और ए भी ले सकते हैं बट आपको वो देखना पड़ेगा अगर आप मान लीजिए 500 है अगर आप कम पे जाते 400 पे जाते तो आपका वेलोसिटी बढ़ जाएगा अराउंड 450 तक चला जाएगा इसके लिए अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो आपका वेलोसिटी अप्रोक्स कम हो जाएगा थ्री या थ्री तक चला जाएगा तो आपको प्रॉपर मेथड आपको चेक करना पड़ेगा वेलोसिटी कितना है तो आप मोस्टली अब हायर साइड ही सेलेक्ट किया जाता है तो डिपेंड कर रहा है आप उसके हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं या तो 400 भी सेलेक्ट कर सकते हैं वो भी ओके okay है 500 आ, 625 के हिसाब से थ्री सेवेंटी का भी सेलेक्ट कर सकते हैं बट सिक्स ट्वेंटी में क्या है उसका वेलोसिटी बहुत कम हो जाएगा तो जो थ्रो कैपेसिटी रहेगा वो कम हो जाएगा तो इसके लिए आप 400 अगर लेंगे तो थोड़ा सा जो नॉइज लेवल है थोड़ा सा इंक्रीज होगा बट

तो आप वेलोसिटी जितना ज्यादा करेंगे आप ज्यादा सी एफ एम उतना निकाल सकते हैं मान लीजिए थाउजेंड सी एफ एम आया आपका तो यहाँ से आप सेवन हंड्रेड पे है तो आपका देख सकते हैं थर्टी सेवन डीबी आपका रहेगा और आपका जो साइजेस रहेगा थ्री सेवन आप इस चार्ट से आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे आपको प्रे, टोटल प्रेशर ड्रॉप जो डिफ्यूजर है प्रेशर ड्रॉप कितना आएगा आप वो भी चेक कर सकते हैं सेम दूसरे टाइप के जो डिफ्यूजर है मैंने एक ही एक दो ही एग्जांपल लिया हुआ यह थ्री वे टाइप डिफ्यूजर है आप चेक कर सकते हैं थ्री सेवेंटी फाइव और फाइव ट्वेंटी फाइव का मैंने एग्जांपल लिया हुआ है सेम आप चेक कर सकते हैं सेम वेलोसिटी थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड पे आपका थाउजेंड है फिफ्टीन हंड्रेड कोई भी एक सीएफएम सेलेक्ट करिए और आपको वेलोसिटी सेलेक्ट करिए आपको जो भी कॉलम में मिलता है आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे आपको बस एक ही चीज चेक करना पड़ेगा अगर मान लीजिए क्योंकि यहाँ पे जो सी एफ एम दिया हुआ है वो जो सी एफ एम दिया हुआ है ये स्टैंडर्ड सीएफएम है मान लीजिए आपका यहाँ पे 400, आपको आपको पे डिजाइन करना है, है, तो है, एक एक तो आपको है, तो तो मान लीजिए आप या तो ये भी ले सकते हैं ये भी ले सकते हैं बट आपको चेक करना पड़ेगा कि अगर आप इसमें जाएंगे तो वेलोसिटी कम होगा यहाँ पे जाएंगे तो वेलोसिटी ज्यादा होगा बट उसका लेवल इंक्रीज होगा तो आप एप्लीकेशन कितना नॉइज आपको अलाउेबल है तो आप उसके हिसाब से सकते हैं एक एक मैनुअली आप भी सेलेक्ट कर सकते हैं मान लीजिए आप साइड पे काम कर रहे हैं और आपको कोई डिफ्यूजर सिलेक्शन करना पड़ गया कि आपको कॉलर साइज कॉलर साइज सेलेक्ट करना पड़ गया तो आप कैसा करेंगे तो आपका जो भी सी एफ एम है आपको मालूम है मैं थ्री हंड्रेड टू सेवन हंड्रेड डिजाइन कर रहे हैं तो एक कोई भी वेलोसिटी एज्यूम कर लो कि आप एप्लीकेशन अगर मान लीजिए आपका ऑफिस है तो आप फोर हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड के बीच का वेलोसिटी सेलेक्ट कर सकते हैं तो मान लीजिए आपने थ्री हंड्रेड का सी एफ एम कॉलर जो है आपका थ्री हंड्रेड है उसमें तो आप थ्री आपका जो वेलोसिटी है फाइव हंड्रेड तो दोनों को डिवाइड कर दीजिए आपको आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स स्क्वायर फीट आपका जो भी डिफ्यूजर का नेक्स साइज रहेगा जीरो पॉइंट सिक्स स्क्वायर फीट रहना चाहिए बट जो हमारा हम जो साइजिंग होता है हम लोग मोस्टली इंचेज में करते हैं इंचेज तो वहां पे आपको क्या करना पड़ेगा आप जो भी वैल्यू है उसको आप डिवाइड कर दीजिए 144 से आप 144 से जैसा ही डिवाइड करेंगे आपको स्क्वायर इंच में आ जाएगा 86.4 स्क्वायर इंच अब आप आपको सेलेक्ट करना है तो ये जो भी एरिया सिक्स का आप देखेंगे जो नेक्ट साइज रहता है उसका वो स्क्वायर डिफ्यूजर ये उसका दोनों साइड जो है सेम ही है तो आप सिक्स का स्क्वायर कर लीजिए इसका इसका जो एरिया है 36 है लीजिएगा एट्टी सिक्स किसके बीच में एट्टी सिक्स एट्टी वन और वन फोर्टी फोर नाइन बाय नाइन और ट्वेल्व बाय ट्वेल्व के बीच में फॉल करता है तो आप ये भी सेलेक्ट कर सकते हो ये भी सेलेक्ट कर सकते हो आपके ऊपर है डिपेंडिंग ऑन एप्लीकेशन क्योंकि अगर आप इसमें जाएंगे तो आपका थोड़ा नॉइज लेवल ज्यादा आएगा वेलोसिटी 500 है तो थोड़ा सा इंक्रीज होगा आप रिवर्स वे में आप वो भी आप रिवर्स वे में सेम आप 81 वन यहाँ पे यूज कर लो आपको आप वेलोसिटी सेम मेथड से कैलकुलेट कर लो रिवर्स मेथड से आपको मालूम पड़ जाएगा सेम मान लीजिए आप अगर सेम आप डिजाइन कर रहे हैं मान लीजिए भी जा सकते टू तो किसके नजदीक है वो चेक करने का नजदीक किसके वन फोर्टी फोर के नजदीक है बट अगर हम लोअर साइड जाएंगे तो हमारा लॉस है तो इसके लिए हम लोग हायर साइड क्योंकि लॉस में कैसा है कि वहाँ पे आपका नॉइज लेवल इंक्रीज होगा वेलोसिटी इंक्रीज होगा तो आप थोड़ा सा अगर 225 का सेलेक्ट करेंगे तो आपका वेलोसिटी कम होगा तो आप एप्लीकेशन के हिसाब से आप दोनों में से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं थैंक यू दोस्तों अगर आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं अगर आपका कुछ सजेशन है तो वो भी दे सकते हैं थैंक यू दोस्तों